दोस्तों अगर अपनी किडनी भी आप बेच दोगे ना तो ये वाला पीसी बिल्ड तब भी नहीं ले पाओगे। क्यों भाई, किडनी क्यों बेचनी है? ये पीसी बिल्ड की प्राइसिंग ही ऐसी है कि आप बिना किडनी बेचे भी ले लोगे, क्योंकि 2 लाख रुपीज में हम लोग ने बिल्ड किया है 265K Z890 मदरबोर्ड, 32GB रैम, 1TB SSD, 750 वॉट पावर सप्लाई, 80+ गोल्ड, 360mm लिक्विड कूलर, 4 फैन, ARGB गेमिंग कैबिनेट, RTX 5070 ग्राफिक कार्ड। ये पूरा पीसी बिल्ड आपको मिल जाएगा सिर्फ 2 लाख रुपीज में। और अगर EMI पे लेना है, EMI पे भी ऑप्शन अवेलेबल है, आपको इजीली मिल जाएगा।